गुरबत से बाबा सा
हालेलुया। स्वागत है आप सबका परमेश्वर की जीवित हजूरी में इस प्रार्थना पहाड़ के ऊपर, जहां पर आकर आप सेम वापस नहीं जाते, जहां पर आपकी जिंदगी, आपके घराने बदलते हैं। और हमने बहुत सारी गवाहियों को ऐसा सुना है प्रार्थना पहाड़ के ऊपर कि कैसे परमेश्वर लोगों को अद्भुत रीति के साथ आज़ाद करते हैं, आज़ाद होते हैं लोग, नशों से आज़ाद होते हैं, पागलपन से आज़ाद होते हैं। तो आपने भी इन गवाहियों को ज़रूर और ध्यान से सुना है। और जो लोग अभी नशों में हैं, पागलपन के अटैक के नीचे, दुष्टात्मों के अटैक के नीचे, तो आपने प्रार्थना पहाड़ के लिंक को ज़रूर उन तक पहुंचाना है, उन तक शेयर करना है, ताकि वो लोग भी डिलीवर हों। तो उसी तरह से एक टेस्टमनी आज प्रार्थना पहाड़ के ऊपर हमारे साथ मौजूद है, तो आइए हम उस गवाही को सुनते हैं। तो ब्रदर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम लाल बहादुर है जी। कहाँ के रहने वाले हैं? मैं पटियाला का रहने वाला हूँ। तो ब्रदर, क्या हुआ 2 दिसंबर 2023 में आपके साथ? दिसंबर 2023 में मेरे नाल ये होया जी, मैं अपने पटियाला शहर तो बाहर गया होया सीगा किसी साइड ते, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ 26-27 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਨੈਚੁਰਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਆ ਕੇ ਬੈਲ ਮਾਰੀ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਜਿਹੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ ਦੱਸੋ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਅਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਰਸਨ ਅੰਦਰੋਂ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਬਟ ਇਹ ਪਰਸਨ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਿਹਾ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਵੀ ਇਹ ਤੇਰਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਘਰ ਸੀ, ਇਹ ਘਰ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਸਾਰ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ 1% ਵੀ ਕਾਬੂ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਿਆ। ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਪੂਰੀ ਹਿੱਲ ਗਈ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ। ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਟੋਟਲ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ 35 ਘਰ ਸੀਗੇ, ਤਾਂ 34 ਘਰਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਨੇ ਫਿਰ ਉਹੀ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬ੍ਰਦਰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ, ਘਰ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਹੈ। ਪਰ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਉਨੀ ਦੌਰਾਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਰਜਿਸਟਰੀ ਦੀ ਦਿਖਾਈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਇੰਨਾ ਹੈਰਾਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਖੜ੍ਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ, ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ। ਤਾਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਘਰ ਤੇਰਾ ਸੀ ਪਰ ਇਹ ਘਰ ਹੁਣ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਘਰ ਮੇਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਲੋਕਲ ਪੁਲਿਸ ਚੌਂਕੀ ਮੇਰੇ ਉੱਥੇ ਲੱਗਦੀ ਸੀ ਮਾਡਰਨ ਟਾਊਨ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਰਜਿਸਟਰੀ ਜਦੋਂ ਦਿਖਾਈ ਵੀ ਤੇਰਾ ਘਰ ਸੇਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ, ਤੇਰਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਗਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਕੀ ਨਾ ਕਰਾਂ। ਤੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਕਿਆ ਇਫੈਕਟ ਆਪਕੀ ਲਾਈਫ ਮੇਂ ਪੜਾ ਜਬ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਕਿਸੀ ਨੇ ਆਪਕਾ ਘਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਸੇਲ ਕਰ ਦਿਆ ਹੈ? ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਜੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਘਰੋਂ ਬੇਘਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਰੋਡ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠਣ ਵਾਸਤੇ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸੌਣ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚ ਸਕਦਾ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਖੋਹ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ? ਇਹ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਐਪਸੈਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ, ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਬ੍ਰੇਨ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਕਰਤਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਧਰੋਂ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨੇ ਸਤਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਦੀ ਮਾਰ ਪੈ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਫੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਗਟਰ ਦਾ ਕੋਕਰੋਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸਰੀਰ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ, ਉਨੀ ਗੰਦੀ ਸਮੈਲ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ 'ਚੋਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਤਾਂ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਮੈਨੂੰ ਭੀਖ ਵੀ ਮੰਗਣੀ ਪਈ ਇਹ ਹੱਥ ਮੈਂ ਆਏ ਅੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਠੰਡ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ 10-15 ਰੁਪਏ 20 ਰੁਪਏ ਰੋਟੀ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਦਿਓ। ਪਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਐਸੇ ਪਰਸਨ ਨੇ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਵੀ ਇਹ ਜਾਂ ਤਾਂ ਭਿਖਾਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਪਾਗਲ ਹੈ। ਤੋ ਜੋ ਆਪਕੀ ਹਾਲਤ ਸੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਪਾਗਲੋਂ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਈ? ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਗਲ। ਤੋ ਆਪ ਨਹਾਤੇ ਕਹਾਂ ਥੇ, ਆਪ ਖਾਤੇ ਕਹਾਂ ਥੇ, ਕਿਆ ਖਾਤੇ ਥੇ ਆਪ? ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਨਹਾਉਣ ਦੀ ਤਾਂ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਦ ਬਦਲਣ ਲਈ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਓਪਨਲੀ ਜਾ ਕੇ ਨਹਾ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਟਿਕਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ। ਇੰਨੀ ਕੁ ਸਮੈਲ ਸੀ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ 'ਚ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕੀ ਸੁਣਨੀ ਸੀ ਕੋਲ ਖੜਾ ਕੇ, ਮੈਨੂੰ ਨੇੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ। ਮਤਲਬ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦੀ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਉਸ ਤੋਂ ਇਰੀਟੇਟ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ 'ਚੋਂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿਲਟੀ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਿਰਫ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਉਹ ਪਲ, ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉਹ ਦੌਰ ਦੇ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੇ ਹੋਣੇ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਮੈਂ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਆਪ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਕੀ ਜੋਬ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਥੇ, ਤੋ ਕਿਆ ਆਤਾ ਥਾ ਮਨ ਮੇਂ ਐਸੀ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਕਿ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਐਜੂਕੇਟਡ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਤੋ ਐਸਾ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਸਾਥ, ਤੋ ਕਿਆ ਆਤਾ ਥਾ ਆਪਕੇ ਮਨ ਮੇਂ? ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਿਹਾ ਜੀ, ਮੈਂ
ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੇ ਡਬਲ ਐਮ ਏ ਕੀਤੀ ਹੈ ਡਿਫੈਂਸ ਸਟੱਡੀ ਦੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਟੀਚਰ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕਾ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਦੌਰ ਐਸਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜਨਵਰੀ ਮਤਲਬ ਭੁੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਵੀ ਮੇਰੇ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਕਰਤਾ ਮੈਨੂੰ। ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨੇ ਸਦਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੋਂ ਠੰਡ ਇੰਨੀ ਸੀਗੀ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿੱਥੇ ਦਾ ਮੈਂ ਜੰਮਿਆ ਪਲਿਆ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਲਈ ਹੱਥ ਵੀ ਅੱਡੇ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ 10-15 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਚਾਹ ਦਾ ਘੁੱਟ ਪੀ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ, ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਵਾਰ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਖਿੱਚਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਤੇਰਾ ਘਰ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੇਰੀ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਗੈਰ ਪਰਸਨ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਮਾਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਜਿਸਟਰੀ ਦਿਵਾਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਅਗਰ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਡਿਸਟਰਬ ਕੀਤਾ ਦੁਬਾਰਾ ਤਾਂ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਹੀ ਪਰਚਾ ਦੇ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਜਾਂ ਤਾਂ ਪਾਗਲਖਾਨੇ ਭੇਜ ਦਾਂਗੇ ਜਾਂ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਾ ਦਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਬ੍ਰਦਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਮੈਂ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜੋ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਫਟ ਚੁੱਕੇ ਤੇ ਔਰ ਜੋ ਲੋਕ ਬੋਰੀ ਮੈਂ ਜਿਸਮੇ ਲੋਕ ਗੇਹੂੰ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਚਾਵਲ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਆਪ ਉਸ ਬੋਰੀ ਕੋ ਪਹਿਨਤੇ ਥੇ ਆਪਣੇ ਬਦਨ ਕੋ ਕਵਰ ਕਰਤੇ ਥੇ ਉਸਕੇ ਸਾਥ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਵਾਸਤੇ ਬੋਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਢੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਭਿਖਾਰੀ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਪਾਗਲ ਸਮਝ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੋਰੀ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਤੂੰ ਮਰਨਾ ਹੈ ਠੰਡ ਹੈ ਇਹ ਬੋਰੀ ਲੈ ਲੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਠੰਡ ਘੱਟ ਜੂਗੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਲਈ ਉਹ ਬੋਰੀ ਦਾ ਹੀ ਸਹਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਬੋਰੀ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸ ਦਰ 'ਤੇ ਕਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗਲੀ 'ਚ ਕਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗਲੀ 'ਚ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਟਿਕਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ। ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਟਰੀ ਦੇਣੀ ਬੰਦ ਕਰਤੀ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਪਾਗਲ ਹੈ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਕਰਦੇ ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਦੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਤੋ ਪਾਗਲਪਨ ਕੇ ਅਟੈਕ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਪਨੇ ਕਭੀ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰਨੇ ਕੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਜਾਂ ਮਰਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਖੁਦ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਾਹਰੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਵਾਂ, ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਹੋਣੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸਾਰ ਬੱਟੇ ਚੱਕਣੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੇ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਉਸ ਦਿਨ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈ ਲਿਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਨਾ ਕੋਈ ਭੈਣ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਭਰਾ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਵਾਰ ਦੋਸਤ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਮੌਤ ਦੇ ਰਸਤੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਪਿਆ, ਮੈਨੇ ਕੀ ਜਾ ਕੇ ਟ੍ਰੇਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨੋਟ ਕੀਤਾ ਵੀ 3:30 ਟ੍ਰੇਨ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਟ੍ਰੇਨ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲਿੱਤਾ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਚਰਾਂ ਤੋਂ ਬਚਦਾ ਹੋਇਆ ਮਤਲਬ ਛਿਪਦਾ ਹੋਇਆ, ਧੁੰਦ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗੀ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਵੀ ਕੋਲ ਖੜਾ ਬੰਦਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਦੇਖਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਟਰੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਟ੍ਰੇਨ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਪਿੱਠ ਕਰ ਲਈ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਟ੍ਰੇਨ ਬਿਲਕੁਲ 10-15 ਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਮਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇੱਕ ਐਸਾ ਚਿਹਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਉਸਨੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਫੜਿਆ ਵੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਟ੍ਰੇਨ ਗਈ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਟ੍ਰੇਨ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇੰਨੀ ਫਾਸਟ ਗਈ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਮਰਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਵੀ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਪਾਰਟ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬਲੱਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਣਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬਲੱਡ ਬੋਡੀ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਇਸ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਗਈ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਗਈ। ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਟੱਚ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਠ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਗਰ ਮਗਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਤੁਰਦਾ ਗਿਆ, ਤੁਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀਆਂ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀਆਂ, ਜੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਸੀਗੀਆਂ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਸੀਗਾ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਤੋ ਬ੍ਰਦਰ ਜਬ ਆਪਕੋ ਉਸ ਬ੍ਰਦਰ ਨੇ ਬਚਾਇਆ, ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਭਾਈ ਨੇ ਜਬ ਆਪਕੋ ਟ੍ਰੇਨ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆਨੇ ਸੇ ਬਚਾਇਆ, ਤੋ ਆਪਕੇ ਵਹੀ ਕੱਪੜੇ ਵਹੀ ਬੋਰੀ ਪਹਿਨੇ ਹੋਈ ਥੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੋ ਵਹੀ ਕੱਪੜੋਂ ਕੇ ਸਮੇਤ ਆਪਕੋ ਕਹਾਂ ਪਰ ਉਸਨੇ ਲੈ ਕੇ ਖੜਾ ਕੀਆ? ਆ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਟਿਆਲੇ ਚਰਚ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚਰਚ 'ਚ ਅੰਦਰ ਜਾਓ, ਇੱਥੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਆਪਣਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਪਟਿਆਲਾ ਚਰਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੋ ਅੰਕੁਰ ਨਰੂਲਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੀ ਚਰਚ ਪਟਿਆਲਾ ਮੈਂ ਹੈ। ਅੰਕੁਰ ਨਰੂਲਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਕ ਪਟਿਆਲੇ ਸਾਡੇ ਚਰਚ ਹੈ ਜੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੇਖੀ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੇ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅੰਦਰ ਜਾਵਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਛੱਡਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰੀ ਅੰਦਰ ਹੈਲਪ ਹੋਏਗੀ ਜਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਦਿਨ 28 ਜਨਵਰੀ ਸੰਡੇ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਬ੍ਰਦਰ ਕਿਸੇ ਚਰਚ ਦੇ ਮੇਨ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੇਅਰ 'ਤੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੀਟਿੰਗ ਦੌਰਾਨ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਚੇਅਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਉਠਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਗਏ, ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਸਕਰੀਨ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ LCD ਸਕਰੀਨ ਵੱਡੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਕੋਲ ਨੀਚੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਕੀ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਹੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪਰਸਨ, ਸੋਹਣੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ, ਉਹ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਐਸੇ ਬੋਲੇ
ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਰੱਬ ਨਾਲ ਜਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੁਣ ਕੇ ਬੰਨਿਆ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੇਸ ਨੂੰ ਹੀ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਕਰੀਨ ਵੱਲ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਊ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਆਇਆ, ਉਸਨੇ ਮੈਨੂੰ 250 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਤੂੰ ਜਾ, ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਜਲੰਧਰ 'ਚ ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ ਹੈ ਚਰਚ ਦਾ, ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾ, ਤੇਰੀ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਤੇਰਾ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜੂਗਾ। ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਜਦ ਆਪ ਅੰਕੁਰਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਮੇ ਉਸ ਦਿਨ ਆਏ ਤੋ? ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਚਰਚ ਦੇ ਫਸਟ ਗੇਟ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 3-wheeler ਤੋਂ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਇਹ ਚਰਚ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਸ ਚਰਚ 'ਚ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਵੀ ਕਹਿ ਮੈਂ ਇਹ ਸਕਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ 10% ਮੈਂਟਲਪਨ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉੱਤਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਦਰੁਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਜਿਵੇਂ ਸੋਚਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੀ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਮਤਲਬ ਆਪਕੀ ਹੀਲਿੰਗ ਜੋ ਥੀ ਵੋ ਖਾਮਰਾ ਚਰਚ ਅੰਕੁਰਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਕੀ ਚਰਚ ਜੋ ਜਲੰਧਰ ਮੇ ਸਥਿਤ ਹੈ, ਪੈਰ ਪਾਉਂਦੇ ਸਾਰ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਵਹਾਂ ਪਰ, ਜੈਸੇ ਆਪਨੇ ਪਾਉਂ ਰੱਖਾ ਆਪਕੀ ਹੀਲਿੰਗ ਤਬ ਸੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਈ। ਯਾ ਹਾਂਜੀ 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 ਬਿਲਕੁਲ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਹੋਆ, ਜੋ ਕੈਸੇ ਆਪਕੀ ਰਿਕਵਰੀ ਹੋਤੀ ਗਈ ਫਿਰ? ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਚਰਚ 'ਚ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਪ੍ਰਤੀ ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ 'ਚ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਚਰਚ ਦੇ ਪਰਸਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੀਟਿੰਗਸ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਅਟੈਂਡ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਸੀ, ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਉਸੀ ਦੌਰਾਨ ਮੈਨੇ 4 February ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਕੋਲੋਂ ਮੈਨੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਹੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਹੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਮੈਮਰੀ ਰਿਕਵਰ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਪਾਗਲਪਨ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤਾਂ ਕੀ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਖੜ੍ਹੇ। ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਚਮਤਕਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਖਾਮਰਾ ਚਰਚ, ਮਤਲਬ ਜੈਸੇ ਆਪ ਅੰਕੁਰਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਮੇ ਆਏ, ਆਪ ਆਪਕੀ ਜੋ ਰਿਕਵਰੀ ਥੀ ਵੋ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਥੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਔਰ ਆਪ ਇਸੀ ਮਾਹੌਲ ਮੇ ਢਲ ਗਏ ਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਜੈਸੇ ਲੋਕ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਆਪ ਦੇਖਤੇ ਥੇ ਉਨਕੋ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਤੇ ਔਰ ਖੁਦ ਵੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਤੇ ਥੇ ਬਿਲਕੁਲ, ਔਰ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਜੋ ਆਪਕੇ ਪਾਗਲਪਨ ਕੇ ਅਟੈਕਸ ਥੇ ਵੋ ਕਮ ਹੋਤੇ ਗਏ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਸਬਜ਼ਨ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕੀ ਇਸ ਗਵਾਹੀ ਕੇ ਲੀਏ। ਆਪਨੇ ਇਨਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਸੁਨਾ ਕਿ ਕੈਸੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਪਾਗਲਪਨ ਕੇ ਅਟੈਕਸ ਇਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਆ, ਇਨੇ ਫ੍ਰੀ ਕੀਆ। ਬ੍ਰਦਰ ਕੋ ਜੋ ਲੋਕ ਬੋਲਤੇ ਥੇ ਪਾਗਲ ਪਾਗਲ, ਔਰ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਇਨਕੋ ਪੱਥਰ ਮਾਰਤੇ ਥੇ, ਭਗਾਤੇ ਥੇ ਕਿ ਹਾਂ ਯੇ ਪਾਗਲ ਹੈ, ਔਰ ਬੋਰੀ ਕੋ ਪਹਿਨ ਕੇ ਰੱਖਤੇ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਜ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਇਨੇ ਖੜਾ ਕੀਆ ਇੱਕ ਬੜੀ ਗਵਾਹੀ ਕੇ ਸਾਥ। ਤੋ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕੀ। ਤੋ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਇੱਕ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਔਰ ਮਾਰਵਲਸ ਟੈਸਟਮਨੀ ਜੁੜੀ ਹੈ, ਤੋ ਆਈਏ ਹਮ ਉਸ ਟੈਸਟਮਨੀ ਕੋ ਵੀ ਸੁਣਤੇ ਹੈਂ। ਇੱਕ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਔਰ ਮਾਰਵਲਸ ਟੈਸਟਮਨੀ ਜੁੜੀ ਹੈ, ਤੋ ਆਈਏ ਹਮ ਉਸ ਟੈਸਟਮਨੀ ਕੋ ਵੀ ਸੁਣਤੇ ਹੈਂ। ਤੋ ਸਿਸਟਰ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਬ੍ਰਦਰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰੀਤੀ ਹੈ। ਕਹਾਂ ਕੇ ਰਹਿਣੇ ਵਾਲੇ ਹੈਂ ਆਪ? ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ। ਕਿਆ ਗਵਾਹੀ ਆਪਕੀ, ਆਪ ਖੁਦ ਬਤਾਏ। ਅੱਜ ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਪੀਰੀਅਡ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ, ਪੀਰੀਅਡ ਰੁਕ ਰੁਕ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਪੇਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ, ਬਟ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੀਰੀਅਡ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਦਾਗ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਕਲਾਊਡਸ ਆਉਂਦੇ ਸੀ। ਤੋ ਸਿਸਟਰ, ਆਪਨੇ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਮੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਆਪਕੋ ਹਰ ਸਮੇਂ ਵੋਮਿਟਸ ਆਤੀ ਰਹਿਤੀ ਥੀ। ਯੈਸ ਬ੍ਰਦਰ। ਤੋ ਔਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਥਾ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਫਿਰ? ਬ੍ਰਦਰ, ਪੇਨ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਵੋਮਿਟਿੰਗ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬੈੱਡ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਵੀ ਖਾਧਾ ਪੀਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਜਦ ਆਪਕੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਾਲੇ ਆਪਕੋ ਡਾਕਟਰ ਕੇ ਪਾਸ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਤੋ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਆਪਕਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਆ, ਤੋ ਕਿਆ ਬਤਾਇਆ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਆਪਕੋ? ਜਦੋਂ ਬ੍ਰਦਰ, ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਮੇਰਾ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਕੀਤਾ, ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇਦਾਨੀ ਵਿੱਚ 2 ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜੜ ਵਾਲੀਆਂ ਰਸੋਲੀਆਂ ਆਈਆਂ। तो यहाँ पर डॉक्टर ने आपको बताया था कि अभी तो आप अनमैरिड हैं, लेकिन जब आपकी मैरिज होगी तो आपको बेबी कंसीव करने में भी ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है आगे जाकर। हाँ जी, यस ब्रदर। तो जब डॉक्टर ने ऐसा बोला तो आपके मन में क्या आया जब ये डॉक्टर के मुंह से आपने सुना? तो ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੂੰ ਅਨਮੈਰਿਡ ਆ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਰਿਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਮੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਬੋਲਾ ਥਾ ਕਿ ਆਪਕੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਏਗੀ? ਬੇਬੀ ਕੰਸੀਵ ਕਰਨ ਮੇ। तो आपने अपनी गवाही में बताया कि डॉक्टर ने आपको बोला था ऑपरेशन करवाने के लिए कि अगर आपने जल्द से जल्द ऑपरेशन ना करवाया तो ये जो रसौलियाँ हैं दो बड़ी बड़ी, ये कैंसर का रूप भी धारण कर सकती हैं। हाँ जी, यस ब्रदर, इस तरह ही बोला से डॉक्टर ने कि कैंसर का रूप धारण कर सकती हैं। तो जब डॉक्टर ने आपको ये बताया कि ये जो दो बड़ी रसौलियाँ हैं ये एक कैंसर का रूप भी धारण कर सकती हैं, तो उसी वक्त क्या आया आपके माइंड में, क्या आया कि क्या हो सकता है मेरे साथ? ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਜੜ ਵਾਲੀਆਂ ਰਸੋਲੀਆਂ ਹੈ ਅਤੇ ਕੈਂਸਰ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਬ੍ਰਦਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਗਈ ਸੀ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਆਪਕਾ ਜੋ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿਆ ਥਾ? ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਆਪ ਰੈਗੂਲਰ ਮੈਡੀਸਨ ਵਗੈਰਾ ਲੇਤੇ ਰਹੇ? ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ। ਲੇਕਿਨ ਉਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਆਪਕੋ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਥਾ? ਨਹੀਂ ਬ੍ਰਦਰ। ਤੋ ਆਪਨੇ ਔਰ ਕਿਤਨੇ ਡਾਕਟਰਸ ਚੇਂਜ ਕੀਏ?
ਬ੍ਰਦਰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਡਾਕਟਰ ਚੇਂਜ ਕੀਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਤੋ ਉਹ ਵੀ ਆਪਕਾ ਰੈਗੂਲਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਤੇ ਗਏ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ ਰੈਗੂਲਰ ਆਪ ਮੈਡੀਸਨ ਖਾਤੇ ਥੇ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ ਤੇ ਇਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਆਪਕੋ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਬ੍ਰਦਰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੜਾ ਔਰ ਰੈਗੂਲਰ ਆਪਕੋ ਜੋ ਵੋਮਿਟ ਵਗੈਰਾ ਥੀ ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਰਹੀ ਥੀ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ ਔਰ ਆਪ ਕੋਈ ਘਰ ਕਾ ਕੋਈ ਕਾਮ ਵਾਮ ਕਰ ਪਾਤੇ ਥੇ ਨਹੀਂ ਬ੍ਰਦਰ ਕੋਈ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਸੀ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਬੈੱਡ ਕੇ ਉੱਪਰ ਰਹਤੇ ਥੇ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਦਰ ਜਬ ਆਪ ਘਰ ਕਾ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਥੇ ਤੋ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਵਕਤ ਆਪਕੋ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੋਤੀ ਥੀ ਬ੍ਰਦਰ ਯੈਸ ਬ੍ਰਦਰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬ੍ਰਦਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬੈੱਡ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਜੋਬ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬ੍ਰਦਰ ਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ आपने अपनी गवाही में बताया कि इस बीमारी की वजह से आप बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे हाँ जी ब्रदर तो खामरा चर्च के बारे में आपको किसने बताया फिर ब्रदर 2018 तो सी अंकुर नरोला मिनिस्ट्री दे नाल जुड़े हुए सी तो साडा विश्वास प्रभु पर ही सी तो आप रेगुलर चर्च में आते रहे यस ब्रदर हाँ जी फिर 21 जनवरी 2024 को संडे मीटिंग में अपोस्टल जी ने ये प्रार्थना की थी तो उस समय आप चर्च में खामरा चर्च में मौजूद थे हाँ जी ब्रदर सुनो अगले 5 मिनट अगर आपके यूट्रस में रसौलियां हैं आपके अंदर स्टोन्स हैं पथरियां हैं गिल्टियां हैं सिर्फ 5 मिनट जब मैं ले हैंड के लिए जाऊंगा आप लोग अपने अपने वेरियस एलिमेंट्स के लिए प्रार्थना करें और खासकर ये बीमारी वाले लोग और मैं आत्मा में देख रहा हूं इस रसौलियों को टूटते हुए इन पत्थरियों को टूटते हुए और तुम्हें गवाही के साथ आते हुए तो सिस्टर आपने बताया कि जब आप नेक्स्ट डे अपने घर में गए तो आपको यूरिन का प्रेशर पड़ा हाँ जब आप वॉशरूम में गए तो क्या हुआ ब्रदर प्रेयर रिसीव करने तो बाद जब असीं गए घर गए नेक्स्ट डे ही ब्रदर वॉशरूम विच गई यूरिन का प्रेशर पिया तो दो जड़ वालियां रसौलियां निकलियां तारीफ करें सबजन जोर से परमेश्वर की इन बड़ी गवाहियों के मार्वलस टेस्टिमनीज के लिए अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसा काम करे आपकी ज़िंदगी में भी परमेश्वर अद्भुत रीति के साथ काम करे तो आप जुड़े रहें प्रार्थना के साथ अपने हाथों को उठाएं और सबजन गैर भाषाओं में जाएंगे उठाओ अपने हाथों को सब जन अपने हाथों को उठाओ जितने लोग घरों से हमें ऑनलाइन देख रहे हैं जितने लोग आज प्रार्थना पहाड़ी के ऊपर मौजूद है अपने हाथों को स्वर्ग की ओर उठाओ बाइबल कहती है परमेश्वर का दास पौलुस कहता है जो गैर भाषाओं में बातें करता है वो अपनी उन्नति करता है वो अपने शरीर की अपने प्राण की अपने फाइनेंस में अपने बिजनेस में वो हर जगह पे उन्नति को पाता है आज ऊंची आवाज में गैर भाषाओं के साथ प्रार्थना करते सब जन ಶಿವಾಲ ಬಡ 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 ಬಡ
आप याद रखें, जैसे ही आप गैर भाषाओं में प्रार्थना करें तो आप याद रखें गैर भाषाओं की प्रार्थना शैतान नहीं समझ सकता। आपकी गैर भाषा बोलने पर वो शैतान का आज कंफ्यूज होगा। ऊंची आवाज में अगर आपको गैर भाषा नहीं भी आती तब भी अपने हाथों को उठा लो, आज गैर भाषा आपके ऊपर उतरेगी। आज ऊंची आवाज में गैर भाषाओं में प्रार्थना करो सब जन। सबजन अपने हाथों को उठाओ और अपने हाथों को हिलाओ सबजन। और जो काम परमेश्वर ने आपकी लाइफ में किए, जो गवाहियां परमेश्वर ने आपको दी, उन गवाहियों के लिए, उन कामों के लिए बाइबल कहती है यहोवा के आंगनों में धन्यवाद करते हुए प्रवेश करो। अपने हाथों को हिला के और ऊंची आवाज में बोलो थैंक यू जीसस, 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 थैंक यू। ऊंची आवाज में सात बार बोलो थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। ऊंची आवाज में थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, जीसस, थैंक यू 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 जीसस। अब याद रखें जैसे ही आप परमेश्वर की आराधना कर रहे हैं और उसको थैंक्स दे रहे हैं तो आज याद रखें आज आपके बंधन टूट जाएंगे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। वो सारी दुष्ट आत्माएं, सारी बीमारियां आपकी बॉडी से आज निकल जाएंगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। अपने हाथों को उठा के ऊंची आवाज में बोला थैंक यू जीसस, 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 थैंक यू जीसस। पॉलुस कहता है, पॉलुस कहता है जो काम मैं करना चाहता हूं वो मैं नहीं कर पा रहा हूं और जो मैं नहीं करना चाहता वो ही मुझसे होता है। ये एक पाप की ताकत है। अगर कोई भी पाप की ताकत है वो चोरी की हो सकती है, व्यभिचार की हो सकती है, नशे की हो सकती है, गंदा देखना हो सकता है। अगर कोई भी पाप की ताकत आपकी लाइफ में कार्य कर रही है तो आज अपनी फायर को इकट्ठा करो, उस फायर को इकट्ठा करो जो परमेश्वर ने आपको दी हुई है। आज सारी पाप की ताकतें, वो नशे की ताकत, वो गंदगी की ताकत, वो व्यभिचार की ताकत, इस प्रार्थना पहाड़ की सामर्थ्य के साथ सारी ताकतों को हम तोड़ देते हैं यीशु मसीह के नाम में। उन्हें ब्रेक करो यीशु मसीह के नाम में, ब्रेक उठाए, ब्रेक उठाए, सारी बारिश जाने देते, ब्रेक उठाए, सारी गिटारी जाने, ब्रेक उठाए, होली गॉड भाई साहब, ब्रेक उठाए, होली गॉड भाई साहब, ब्रेक उठाए, ब्रेक उठाए, होली गॉड भाई साहब, ब्रेक उठाए, आगे परिवारों से ब्रेक उठाए, आगे फाइनेंस से ब्रेक उठाए, आगे कैरियर से ब्रेक उठाए, आगे बच्चों की लाइफ से ब्रेक उठाए, आगे स्टडी लाइफ से ब्रेक उठाए, आगे बॉडी से ब्रेक उठाए, आगे ब्लड से ब्रेक उठाए, अरे बाबू जय टू जय टू जय टू जय टू, वो सारी पाप की ताकत टूट जाए, पाप की ताकत टूट जाए, वो सारी चोरी की ताकत टूट जाए, व्यभिचार की ताकत टूट जाए, पाप नशे की ताकत टूट जाए, बीमारी की ताकत टूट जाए। जब पाप आपकी लाइफ में होता है तो याद रखे पाप आपको हमेशा बीमार रखता है, पाप आपको हमेशा श्रापों के नीचे, बंधनों के नीचे रखता है। याद रखे एक कोड़ी को जब यीशु मसीह के पास लेके आए, जब एक लकवे के रोगी को यीशु मसीह के पास लेके आए तो यीशु मसीह ने उसे कहा हे तेरे पाप क्षमा हुए, उसने कहा हे पुत्र तेरे पाप क्षमा हुए। आज हर एक पाप के बंधन को हम आपकी बॉडी से, आपके ब्लड से, आपकी हड्डियों से यीशु मसीह के नाम में आज फायर के साथ सारे बंधन टूट जाए, तोड़ दो यीशु मसीह के नाम में, चोरी के मन टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, होली गॉड ब्लेस, टूट जाए, होली गॉड ब्लेस, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, होली गॉड ब्लेस, टूट जाए, होली गॉड ब्लेस, टूट जाए, सारे पाप के बंधन टूट जाए, सारे पाप के बंधन टूट जाए, सारे विचार के बंधन
टूट जाए, नशे के बंधन टूट जाए, व्यभिचार के बंधन टूट जाए, गंदगी के बंधन टूट जाए, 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 चोरी के बंधन टूट जाए, आगे परिवारों से टूट जाए, आगे फाइनेंस से टूट जाए, आगे परिवारों से टूट जाए, होली गॉस वर्क से टूट जाए, होली गॉस वर्क से टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, सारे बंधन टूट जाए, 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 होली गॉस वर्क से टूट जाए, होली गॉस वर्क से टूट जाए, सारे बंधन टूट जाए, सारे शैतानी वो टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए। आप याद रखें, आप जो भी बीमारी के नीचे हैं, जैसे भी शैतान ने आपके घरों के ऊपर अटैक किया हुआ, जो आप जादू टोने के नीचे हैं, आप किसी भी प्रॉब्लम के नीचे हैं, आप याद रखें, जैसे ही आप एक पाप को अपनी लाइफ से निकाल देंगे, तो आप देखोगे अपनी ब्लेसिंग को अपने ऊपर आता हुआ, आप देखोगे अपनी ब्लेसिंग को अपने ऊपर आता हुआ। बाइबल कहती है उसके लहू बहाने से तुम्हारे सारे पाप क्षमा हो चुके हैं। दाऊद कहता, परमेश्वर मेरे पापों को क्षमा कर और यूफा से मुझे शुद्ध कर, तब मैं पवित्र हो जाऊंगा। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में अपने हाथों को उठा के सब दिखाई को पापों के लिए, जो पाप आपने पिछली लाइफ में किए उसके लिए परमेश्वर से क्षमा मांगो, क्षमा मांगो कि परमेश्वर आज मुझे क्षमा कर और मुझे अपनी सामर्थ्य के साथ और मुझे अपनी आग के साथ भर। उसने कहा जब अभिषेक तुम्हारे अंदर आएगा वो तुम्हें सामर्थ्य को देगा, उसने कहा जब पवित्र आत्मा तुम्हारे अंदर आएगा वो तुम्हें सामर्थ्य को देगा। यीशु मसीह के सामर्थ्य और पवित्र नाम में आज वो अनॉइंटिंग तुम्हारे सरों के ऊपर आ जाए, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज वो अभिषेक तुम्हारे सरों के ऊपर आए। कैच करो होली गॉस्ट फायर, अपनी बॉडी को ढीला छोड़ दें, परमेश्वर को कहें कि परमेश्वर आज मुझे अपने वरदानों के साथ भर, परमेश्वर को कहें कि परमेश्वर आज मुझे गैरवाशों के साथ भर, परमेश्वर को कहें कि परमेश्वर आज मुझे अपनी सामर्थ्य के साथ भर। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में उस मसे के साथ जो परमेश्वर ने अपने दास को दिया, अपनी दासी को दिया, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में स्वर्ग से हम फायर को कमांड करते हैं आपकी बॉडी के ऊपर, आपके जीवनों के ऊपर, आपके शरीरों के ऊपर। आज वो आग की लपटे उतराए, कैच करो होली गॉस्ट फायर, अगर आप पवित्र आत्मा से भरे हुए होंगे, बाइबल कहती है दानियल के अंदर वो आत्मा रहता था, वो बुद्धि का आत्मा, वो प्रवीणता का आत्मा रहता था। पवित्र आत्मा जब आपके अंदर आएगा तो दुष्ट आत्मा आपके ऊपर अटैक ना करने पाएगी, वो गंदे सपने आपके ऊपर अटैक ना करने पाएंगे, शैतानी कोई आत्मा आपके ऊपर अटैक ना करने पाएगी। हम यहां से कमांड करते हैं यीशु मसीह की सामर्थ्य के साथ भर जाओ, उसकी आग के साथ भर जाओ, कैच करो सामर्थ्य नाम में बी फिल विद होली गॉस्ट,
अगर कोई दुष्टात्मा आपके ऊपर अटैक करता है, चाहे वो गंदगी का हो, वो जादू और टोने का हो, वो आपको खेल आती हो, आपको गंदे सपने आते हो, आज यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज आपने चुप नहीं बैठना, आज अपनी फायर को इकट्ठा करके आपने बैठना है, क्योंकि परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया दुष्टात्मा को निकालने का। उसने कहा तू सांप और बिच्छू को रौंद देगा, तू जवान शेर और अजगर को भी रौंद देगा। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में वो सारी दुष्टात्माएं, जादू और टोने की आत्माएं, गंदगी की आत्माएं, पाप की आत्माएं हमारी आवाज को सुने, आपकी बॉडी से, आपके ब्लड से, आपके सिस्टम से, आपके बच्चों से आओ, तो यीशु मसीह के सामर्थ्य में दिया शैतान की सारी सामर्थ्य के ऊपर। अगर आप शैतान के सामने चुप रहेंगे, अगर आप शैतान के सामने रोते रहेंगे, तो शैतान कभी आपको छोड़ने के नहीं जाएगा। शैतान को भगाने का यही टाइम है। ये अथॉरिटी की प्रार्थना से हम शैतान को कमांड करें यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में। वो शैतान आपकी बॉडी से, वो शैतान आपके गर्भ से, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हमारी आवाज को सुने, यीशु मसीह के सामर्थ्य में कम आउट जाने मसीह में। आपको डिप्रेशन की दुष्टात्मा के अगर अटैक होते हैं, अगर डिप्रेशन आपके सर के ऊपर हमेशा रहता है, अगर आप छोटी से छोटी चीजों के ऊपर भी, छोटी से छोटी बातों के ऊपर भी निराश हो जाते हैं, आपको नींद नहीं आती, आपको ऐसा लगता है कि जैसे मैं मर जाऊंगी, सुसाइडल थॉट्स आते हैं, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में अपने सर के ऊपर हाथ रखो और यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में बोलो कि डिप्रेशन मेरा हिस्सा नहीं है। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में वो सारी डिप्रेशन की आत्मा जो आपको सुसाइड करने के ऊपर मजबूर करती है, वो सारी डिप्रेशन की आत्मा जो आपको निराश करती है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में इस प्रार्थना पहाड़ की सामर्थ्य के साथ डांटो उस डिप्रेशन की आत्मा को और निकाल दो अपनी बॉडी से। डिप्रेशन की आत्मा के नीचे हैं, अगर आपको डिप्रेशन के अटैक होते हैं तो अपने सर के ऊपर हाथ रखो। आज डिप्रेशन का लास्ट डे है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में सारी डिप्रेशन की आत्माएं, वो सारी निराशा की आत्माएं, वो सारी सुसाइडल आत्माएं जिसने आपके ऊपर अटैक किया, जिसने आपके बच्चों के ऊपर अटैक किया, जिसने आपकी फैमिली के ऊपर अटैक किया, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज उस आत्मा के ऊपर हम अटैक करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। वो सारी आत्माएं आउट हो गई यीशु मसीह के नाम में। Down,
जाए, सारी रजूदार पहुंच जाए, पता चार पहुंच जाए, नशेदार पहुंच जाए, वो सारी डिप्रेशन की आत्माएं आओ, सारी डिप्रेशन की आत्माएं आओ, आओ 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 आओ, वो सारी दुष्ट आत्माएं वो सारी डिप्रेशन की आत्मा आज हमारी आवाज को सुने, वो दुष्ट आत्मा चीखे चिल्लाए खेल के साथ, वॉमिटिंग के साथ, जो शैतान ने आपको खिलाया पिलाया, जो शैतान ने आपको गलत खिलाया और आपके ऊपर जादू टोना हुआ पड़ा है, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नामे उन दुष्ट आत्माओं को हम हुक्म देते हैं, यीशु मसीह के सामर्थ्य नामे सारी दुष्ट आत्मा चीखे चिल्लाए वॉमिटिंग के जरिए खेल के जरिए आपकी बॉडी से निकला निकला अगर आप शैतान के सामने ठंडे बैठे हुए हैं, अगर शैतान के सामने आप रोते रहते हैं, अगर शैतान से आप डरते हैं, तो याद रखें शैतान आपको कभी छोड़ के नहीं जाएगा। आज शैतान को पूरे गुस्से के साथ डांट रहा है आपने, वो सारी शर्मिंदगियां, वो सारी बीमारियां, वो सारी आत्मा जो शैतानी है, जो आपकी बॉडी के ऊपर अटैक करती है, आज खींच के गले के साथ बोलो होली गॉस फायर, सारी बीमारियां, सारी दुष्ट आत्माएं, गंदगी की आत्माएं, व्यभिचार की आत्माएं, नशे की आत्माएं, बीमारी की आत्माएं, सारी दुष्ट आत्माएं, अशुद्ध आत्माएं, व्यभिचार की आत्माएं, नशे की आत्माएं, चोरी की आत्माएं, डिप्रेशन की आत्माएं, कैच करो आज जितने ऑनलाइन लोग जो हॉस्पिटलाइज हैं, जो हमारे साथ जुड़े हैं प्रे माउंटेन के साथ, परमेश्वर का आत्मा उनको टच करे। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर का आत्मा अपना दया वाला हाथ उनकी ओर बहाए, परमेश्वर की दया उनके लिए बोले। हम प्रार्थना करते हैं हर बीमारी का आत्मा, हर हर मौत का आत्मा इनके जीवन से आड़ उठाए, इनके जीवन से आड़ उठाए, इनके जीवन से आड़ उठाए। परिवारों से आड़ उठाए, एक जीवन से आड़ उठाए, आउट हो जाए। बाइबल के वचन में लिखा,
परमेश्वर का वचन कहता है कि उसके कोड़े खाने से आप चंगे हो चुके हैं। चाहे आपको लीवर का रोग है, चाहे काला पीलिया है, चाहे कैंसर है, बाइबल के वचन में लिखा कि परमेश्वर ने हमारे लिए कोड़े खाए ताजो हम हर बीमारी से आजाद हो चुके हैं, हर बीमारी से चंगे हो जाए। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर की हीलिंग पावर आपकी बॉडी के ऊपर आए। आप हर बीमारी से चंगे हो जाए, चंगे हो जाओ, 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 be healed, be healed, be healed, सब लोगों से चंगे हो जाओ, be healed right now in Jesus name, be healed, be healed, be healed, be healed, लीवर के रोगों से चंगे हो जाओ, पेट के रोगों से चंगे हो जाओ, हर किडनी के रोगों से चंगे हो जाओ, हार्ट के रोगों से चंगे हो जाओ, माइग्रेन के रोगों से चंगे हो जाओ, सर्वाइकल के रोगों से चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ, be healed, be healed, be healed, be healed, चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ, सारी बीमारियों से चंगे हो जाओ, सारे रोगों से चंगे हो जाओ, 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 यीशु मसीह के नाम में चंगे हो जाओ, सारी बीमारी से चंगे हो जाओ, जिन्हें हड्डियों के रोग है, जिन्हें व्हील चेयर के सारे वो चलते हैं, शिकंजे के सारे चलते हैं, जिन्होंने डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि आपकी बीमारी का कोई इलाज नहीं है, आपको लाइफ टाइम आपको व्हील चेयर के सहारे ही चलना पड़ेगा, आपको शिकंजे के सहारे ही चलना पड़ेगा, बाइबल के वचन में लिखा कि यीशु मसीह ने हमारे लिए अपना लहू बहाया, अपने बदन के ऊपर कोड़े खाए ताजो हमारे बीमारी से चंगे हो सके। हम प्रार्थना करते हैं सारी बीमारी का आत्मा, सारे हड्डियों के रोग आपकी बॉडी को छोड़े, वो आउट हो जाए, हार्ट के रोग आनु चाहिए, माउथ कैंसर आनु चाहिए, आंखों के रोग आनु चाहिए, वो सारे कानों के रोग आनु चाहिए, सारी ब्रेन की रसौलियां आनु चाहिए, सारे पेट के रोग आनु चाहिए, यूट्रस के रोग आनु चाहिए, कानों के रोग आनु चाहिए, हार्ट के रोग आनु चाहिए, सारे लीवर के रोग आनु चाहिए, किडनी के रोग आनु चाहिए, सारे डायलिसिस से रोग आनु चाहिए, और तो चाहिए मसीह के नाम में सारी बीमारी आगे बॉडी को छोड़े, वो आउट उठाए, सारी बीमारी आउट उठाए, सारे लीवर के रोग आउट उठाए, हड्डियों के रोग आउट उठाए, सब तरह का कैंसर आउट उठाए, सारे ब्रेन के रोग आउट उठाए, आउट उठाए यीशु के सामर्थ्य नाम, वो आउट हो गया, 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 सारी बीमारी आउट, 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 यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आउट हो जाए, आउट हो जाए, आउट हो जाए। अगर जिनको लीवर की प्रॉब्लम है, अगर आपको एचआईवी, आपको अस्थमा है, आपको कोई भी प्रॉब्लम है, तो आज अपनी बॉडी के ऊपर आप हाथ रखो। आपको जैसी भी प्रॉब्लम है, अगर आपको स्किन की प्रॉब्लम है, आपको सांस लेने में दिक्कत है, आपको अस्थमा है, आपको डायलिसिस होती है, आपको किडनी की प्रॉब्लम है, तो आज अपनी बॉडी के ऊपर हाथ रखो और घोषणा करो कि प्रभु यीशु मसीह तेरे खोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूं, प्रभु यीशु मसीह तेरे मार खाने से मैं चंगा हो चुका हूं। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपकी बॉडी के ऊपर घोषणा करते हैं कि सारी बीमारियां, वो सारी बीमारी की आत्मा है जिन्होंने आपको बीमार रखा हुआ, जिन्होंने आपको व्हीलचेयर पे रखा हुआ, जिसने आपको बेड पे रखा हुआ, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपकी बॉडी को घोषणा करते हैं, आपकी बॉडी रिस्टोर हो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, उठो और खड़े हो जाओ यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में। हम इस प्रार्थना पार से आपकी प्रार्थना को टच करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जितने लोग इनके नीचे बीमार है, अगर आपकी बीमारी के जकड़े, आपको 10 साल से बीमार है, आप 10 साल से बेड के ऊपर है, आप व्हीलचेयर के सारे चलते, आप शिकंजों के सारे चलते हैं, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज उस व्हीलचेयर का लास्ट डे है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, उन बीमारियों का लास्ट डे है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। चंगे हो जाओ, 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 चंगे हो जाओ
in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Chunky ho jao, chunky ho jao. Chunky ho jao, chunky ho jao. Chunky ho jao. Be healed, be healed, be healed. Be healed, be healed. अगर आपको सुनाई नहीं देता, अगर आपके कानों में प्रॉब्लम है, अगर आपको दिखाई नहीं देता, आपकी आंखों पे प्रॉब्लम है, तो अपने कानों और अपनी आंखों पे हाथ रख लो। अगर आपको बिल्कुल सुनाई नहीं देता, तो आपका पड़ोसी आपको बताए और आप अपने कानों पे हाथ रख लो। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में बाइबल कहती, जब गूंगे में से दुष्ट आत्मा निकाल दी गई तो वो गूंगा बोलने लगा। आज हर एक प्रकार की दुष्ट आत्मा, वो गूंगी और बहरी आत्मा है, वो आत्मा अंधरात्मा की आत्मा है, जिसकी वजह से आपको दिखाई नहीं देता। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में सारी दुष्ट आत्माएं हमारी आवाज को सुने। गूंगी और बहरी आत्मा है, अंधरात्मा की आत्मा है, आपके जीवन से, आपके कानों से, आपकी आंखों से तो यीशु मसीह के सामर्थ्य कमांड करते हैं। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आउट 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 आपको चश्मे लगे हुए हैं, अगर आपको कानों में मशीनें लगी हुई हैं, तो आज उस मशीनों को उतार के देखो, आज उन चश्मों को उतार के देखो। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपको टच करते हैं आत्मा में। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हम आपकी बॉडी में कमांड करते हैं, आपके कानों पे, अपनी आंखों पे, प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हम आपको टच करते हैं और कमांड करते हैं। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में चंगे हो जाओ, इन द नेम ऑफ जीसस। अगर आपकी लाइफ में फेलियर का आत्मा काम करता है, आप कोई भी काम करते हैं और उस काम में आप फेल हो सकते हैं, हमेशा आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है, तो आज प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज एक्सीलेंट का आत्मा आपकी लाइफ में एंटर कर जाए। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज सक्सेसफुल होने का आत्मा आपकी लाइफ में एंटर करे। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में सारी रिजेक्शन की आत्माएं, सारी फेलियर की आत्माएं, जिसने आपको हमेशा फेल करवाया है, जिसने आपको हमेशा रिजेक्ट करवाया है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आज इस प्रार्थना पहाड़ की सामर्थ्य के साथ उन आत्माओं को आपकी बॉडी से निकल जाने का हम हुक्म देते हैं यीशु मसीह के नाम में। सारी रिजेक्शन की आत्मा है, सारी फेलियर की आत्मा है, अगर आप काम करने में बहुत अच्छे हैं लेकिन आपका बॉस हमेशा आपको रिजेक्ट ही करता है, अगर आप बहुत अच्छे हैं दिल से लेकिन आपके फ्रेंड्स की आपके साथ नहीं बनती, आपके घर वालों के आपके साथ नहीं बनती, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में वो सारी रिजेक्शन की आत्मा है। अगर आपने बहुत बार ट्राई कर लिया फॉरन जाने का, अगर बहुत बार आपने जॉब के लिए ट्राई कर लिया है लेकिन वो जॉब आपके हाथ में नहीं लग रही, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में सारे फेलियर को हम कमांड करते हैं, सारी रिजेक्शन को हम कमांड करते हैं। वो आपकी बॉडी का हिस्सा नहीं है, वो आपके शरीर का हिस्सा नहीं है, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में वो सारी आत्मा आउट हो जाए यीशु मसीह के नाम में। अपनी फाइल्स को, अपने डॉक्यूमेंट
एलिमेंट्स को अपने हाथों में उठाओ, अपनी फाइल्स को जिसके ऊपर आप फेवर को आता देखना चाहते हैं तो उनको अपने हाथों में उठाओ, अपने डॉक्यूमेंट्स को, अपनी फाइल को, अपने पासपोर्ट्स को अपने हाथों में उठाओ। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में इनके ऊपर हम घोषणा करते हैं कि आज के बाद ये कभी फेल ना हो पाएंगे। अगर आपका पासपोर्ट जाएगा, आपके फाइल जाएंगे, आपकी डॉक्यूमेंट्स जाएंगी तो आपकी लाइफ में वो पास होगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, वो फेलियर का हिस्सा ना होने पाएगी यीशु मसीह के नाम में। हम प्रार्थना पार्षद आपकी प्रेयर रिक्वेस्ट को टच करते हैं यीशु मसीह के नाम में। इन प्रेयर रिक्वेस्टों के ऊपर फेवर आए, आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर फेवर आए, आपकी पासपोर्ट के ऊपर फेवर आए, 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 फेवर, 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 फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। फेवर, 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 फेवर को रिलीज करता हूं। फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। फेवर आए, फेवर आए, फेवर, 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 रिलीज, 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 रिलीज फेवर करते। फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए, आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, आपके पासपोर्ट के ऊपर, आपके जॉब के ऊपर, आपके बिजनेस के ऊपर। फेवर आए, रिलीज फेवर, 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 फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए, फेवर आए यीशु मसीह के नाम में। अगर आपकी मैरिज को 10 साल हो गए लेकिन आप कभी प्रेग्नेंट नहीं हो पाई, अगर आपकी मैरिज को 18 साल हो गए, 20 साल हो गए, अगर आपने कभी प्रेगनेंसी टेस्ट अपना पॉजिटिव नहीं देखा, तो परमेश्वर कहते हैं, परमेश्वर कहते हैं, मैं बांझ को बच्चों की आनंद करने वाली माता बनाता हूं। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में वो सारी दुष्टात्माएं जो आपको प्रेग्नेंट होने से रोकती हैं, वो सारी रसौलियां जो आपके यूट्रस में लगी हुई हैं, वो सारी रसौलियां, वो सारी दुष्टात्माएं आज यीशु मसीह के नाम में कमांड करते हैं, वो सारी चीजें निकल आए, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में अपने गर्भ के ऊपर हाथ रखो, अपने गर्भ के ऊपर हाथ रखो। यीशु मसीह के सामर्थ्य जीवित नाम में इस प्रार्थना पहाड़ की सामर्थ्य के साथ हम आपके गर्भ को ब्लेस घोषित करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आप इसी मंथ, इसी साल प्रेग्नेंट होंगे यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में। कोई शैतान आज के बाद आपकी लाइफ में काम ना करने पाएगा, कोई दुष्ट आत्मा आपका मिसकैरेज ना करवाने पाएगी। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आशीषित हो जाओ यीशु मसीह के नाम में। बी ब्लेस इन द नेम ऑफ जीसस। बी ब्लेस, ब्लेस करते हैं यीशु मसीह, ब्लेस, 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 ब्लेस हो जाओ, ब्लेस हो जाओ, बी ब्लेस इन द नेम ऑफ जीसस, ब्लेस, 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 बी ब्लेस याद रखे। जिस चीज के ऊपर परमेश्वर की सुरक्षा है, अगर वो आपकी फैमिली के ऊपर हो सकती है, आपके बिजनेस के ऊपर हो सकती है, आपके फाइनेंस के ऊपर हो सकती है, तो यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में शैतान उन चीजों को कभी हाथ नहीं लगाने पाता। आज अपने हाथों को उठाओ और आज आपने फायर रिलीज करनी अपने बिजनेस के ऊपर, फायर रिलीज करनी अपने बच्चों के ऊपर, फायर रिलीज करनी अपने अपने घर के ऊपर। यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में सारी चीजों को हम फायर के नीचे छुपाते हैं। रिलीज करो होली घोस्ट, फायर, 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 रिलीज करो नाम लेके यीशु मसीह के नाम में। अगर आपकी मैरिज लाइफ में डिले का आत्मा काम कर रहा है, अगर आप 31 साल हो गए, 35 साल आपकी हो चुकी है एज, लेकिन आपकी मैरिज नहीं हो पा रही, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में वो सारी डिले की आत्मा जो आपकी मैरिज लाइफ में रुकावट है, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपके रास्तों को ओपन करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आपकी मैरिज लाइफ के रास्तों को ओपन करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। और वो सारी डिले की आत्मा जो आपकी मैरिज लाइफ में रुकावट है, वो सारी रिजेक्शन की आत्मा, अगर आपको बार बार रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है, उस डिले को हम काटते हैं यीशु मसीह के नाम में। यीशु मसीह के नाम में कमांड करो, कमांड करो यीशु मसीह के नाम में। डाउन, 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 यीशु मसीह के नाम में। आउट, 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 आउट,
हद से ज्यादा हो चुकी है, अब 31 के 35 साल के हो चुके हैं, अब बार बार रिश्ते ढूंढते लेकिन हर बार आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है, आपकी मैरिज में बहुत डिले आ रहा है, तो आज अपने हाथों को उठाओ, उस डिले की आत्मा को डांटो अपनी मैरिज लाइफ से, डांटो अपनी लाइफ से कि यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम है वो सारी डिले की आत्मा आउट हो जाए, आउट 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 यीशु मसीह के नाम है, आउट आउट यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम है, आउट हो जाए, आउट हो जाए, आउट हो जाए, यीशु मसीह के नाम है, आउट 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 हम आपकी बॉडी के ऊपर घोषणा करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में इस 2024 में बेस्ट रिश्ते आपके पास आए, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में इसी साल आप मैरिड हो, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में वो परमेश्वर आपको अपनी इच्छा के अनुसार रिश्ते दे, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपको ब्लेस करते हैं, ब्लेस करते हैं यीशु मसीह का, बी ब्लेस इन द नेम ऑफ जीसस, बी ब्लेस इन द नेम ऑफ जीसस, बी ब्लेस, बी ब्लेस, बी ब्लेस, be blessed, be blessed, be blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed, be blessed, be blessed. और सारी अशुद्ध आत्मा से, सारी डिले की आत्मा से, सारी दुष्ट आत्माओं से हम आपको फ्री करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में। आज के बाद कोई डिले की आत्मा आपका हिस्सा नहीं है, आज के बाद कोई फेलियर की आत्मा आपका हिस्सा नहीं है, आज के बाद कोई रिजेक्शन की आत्मा आपका हिस्सा नहीं है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में बी फ्री इन द नेम ऑफ जीसस, बी फ्री इन द नेम ऑफ जीसस। और हम परमेश्वर के फेवर को आपके ऊपर रिलीज करते हैं, परमेश्वर का फेवर आपके ऊपर आए, कोई दुष्ट आत्मा आपके हिस्सा ना बने पाए। आज के बाद जो जिस काम में आप हाथ डालें वो काम आपका सफल हो, जिस किसी काम में आप हाथ लगाएं वो काम आपका सफल हो, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपको आशीषित घोषित करते हैं, यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में हम आपको ब्लेस घोषित करते हैं। अगर आपका आमीन ऊंचा तो आशीष आपके यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में ऊंचा आदमी बोलो आमीन, ऊंचे आदमी बोलो ऊंचे आदमी बोलो आमीन आमीन, आमीन। अपने हाथों को उठाओ, अपने हाथों को हिलाओ और जोर से बोलो थैंक यू जीसस, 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 मुझे ब्लेस करने के लिए, मुझे आशीषित करने के लिए, मुझे चंगा करने के लिए, थैंक यू जीसस, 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 मुझे ब्लेस करने के लिए, मुझे आशीष तारीफ करें सब जन जोर से परमेश्वर का थैंक्स करें आज के दिन के लिए, परमेश्वर की भारी सामर्थ्य जो आज हमारे बीच है, हमारा विश्वास है, चाहे आप फॉरेन से हमें लाइव देख रहे हैं, चाहे आप घरों से हमें लाइव देख रहे हैं, चाहे आज प्रार्थना पहाड़ के ऊपर मौजूद है, हमारा विश्वास है आज आपके टेस्टिमनी का दिन है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आप ब्लेस हो, ऊंची आवाज में हालेलुया बोलो सब जन, हालेलुया हालेलुया। आप जानते हैं कि परमेश्वर के दास लगातार यही प्रार्थना में रहते हैं हमारे आत्मिक पिता कि परमेश्वर जैसे तेरे लोग प्रार्थना पहाड़ में एंटर करें वो अपनी गवाही लिए बिना वापस ना जाएं, आज जो गवाहियां आज आप सुनेंगे ये हमारे स्पिरिचुअल फादर की प्रार्थना का रिजल्ट है, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में तारीफ करें सब जन परमेश्वर के दास के लिए हालेलुया। और जितने लोग आज प्रार्थना पहाड़ के ऊपर मौजूद थे उनमें से बहुत से लोगों को परमेश्वर के आत्मा ने छुआ, दुष्ट आत्मा से आजाद किया, उनकी बीमारियों से आजाद किया, तो बहुत सी टेस्टिमनी आज हमारे साथ इकट्ठे हैं, तो बताइए सच्चे क्या गवाही आपकी? जी मुझे सात साल से दुष्ट आत्मा के अटैक होते थे, मुझे गंदे सपने आते थे, जब प्रार्थना हो रही थी तो मुझे बड़ी ज्योति दिखाई दी और मैं पवित्र आत्मा से भर गई और मैं हल्का महसूस करने लगी। तारीफ करें सब जन जोर से परमेश्वर का थैंक्स करें। 7 साल से इस बहन के ऊपर दुष्टात्मक अटैक हो रहे थे लेकिन जैसे आज प्रार्थना हुई सब तारीख एक लाइट इनके ऊपर उतरी, एक ज्योति इनके ऊपर उतरी और परमेश्वर के जीवित सामर्थ्य ने इस बहन को छुआ, वो दुष्टात्मा से पूरी तरह से आजाद हो चुके हालेलुया। और एक और गवाही सिस्टर बताए आपकी क्या गवाही है? मेरी गवाही है मैं काफ़ी देर से बीमार रहती थी, मेरा ऑपरेशन भी हुआ, पेट में दर्द नहीं जाती थी, तो मतलब आज जब यहाँ प्रार्थना में आए हैं प्रेल माउंटेन में मेरी सारी शरीर सब फूल हुई, बिल्कुल आजाद हो गए, सारी हल्की है। तारीफ करें सब जन जोर से परमेश्वर का थैंक्स करें। आप देख सकते हैं कैसे परमेश्वर लोगों को हील कर रहा है, उनकी बीमारियों से उन्हें आजाद कर रहा है। तो एक और गवाही हमारे पास, आपकी क्या गवाही है? जी मेरा अभी मैं प्रार्थना, ब्रदर जी बोले कि गैर भाषाओं में
बोलना है, तो मैं गैर भाषा में बोल रही थी तो अचानक मुझे झटके महसूस हुए और अचानक मैं अंदर से थरथरी महसूस की और अचानक गिरने लगी। फिर भी मैं घुटनों के बल आ गई, फिर गिरने लगी, फिर भी मैं कोशिश की लेकिन भी मैं गिर ही रही थी। हालेलुया, तारीफ करें सब जन जोर से। पर आप देख रहे हैं कि कैसे जैसे प्रार्थना और प्रार्थना के ऊपर परमेश्वर का आत्मा लोगों के ऊपर उतर रहा है, परमेश्वर छू रहा है अपने लोगों को। अगर आप भी प्रार्थना पहाड़ के साथ कनेक्टेड है, हमारा विश्वास है परमेश्वर का आत्मा आपको भी छुएगा, आप ब्लेस होंगे, आत्मा से भरेंगे परमेश्वर के सामने। हालेलुया। एक और गवाही हमारे पास है, बताइए ब्रदर आपकी क्या गवाही है। ब्रदर मैं पहली बार यहाँ पर आया हूँ, मेरा नाम विशु है। मैं यहाँ पर जैसे प्रेम माउंटेन पर आया हूँ, मुझे ऐसे महसूस होया परमेश्वर दास मुझे छुआ, पवित्र आत्मा से ऐसे भर गया, मुझे पता नहीं लगा मैं क्या करने लगा हूँ। तारीफ करें सब जन जोर से परमेश्वर का, थैंक करें। आप जानते हैं कि परमेश्वर के दूत अपने दास के रूप में लोगों को छूते हैं। तारीफ करें एक सच्चे दास के लिए, परमेश्वर के दास के लिए परमेश्वर का थैंक्स करें। हालेलुया। एक और सिस्टर को परमेश्वर का आत्मा, बताइए सिस्टर आपकी क्या गवाही है। ब्रदर जी, 3 मंथ से मेरा सडनली हार्ट बीट तेज हो जाती थी और जब मैं आ रही थी आज भी वैसे ही हुआ, और जैसे मैं इंटर किए तो वर्शिप हो रही थी तो मैं 6 टाइम उसी 6 बार मैंने गिरा, फिर अभी यहाँ पे भी 3 बार गिरा और अभी फ्री लग रहा है मुझे। तारीफ करें सब जन जोर से। आप देखें कि कैसे बड़ा आत्मा परमेश्वर का अद्भुत रीति से परमेश्वर अपने लोगों को छू रहा है, हमारा विश्वास है। अगर आप खड़े से हमें लाइव देख रहे हैं, अगर आप प्रार्थना पहाड़ के ऊपर नहीं है, टेस्टमनीज नंबर आपके स्क्रीन के ऊपर दिखाई जाएंगे, तो आप अपनी गवाही देना, आपने नहीं बोलना, अपनी टेस्टमनी को देना मत बोले। अगर आप टेस्टमनी के द्वारा प्रभु यीशु मसीह के नाम को आदर देंगे, परमेश्वर आपको आदर देगा, आप भी टेस्टमनी के साथ वापस आएंगे, ऊंचे के जाएंगे प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। अपने हाथों को उठाकर बड़ी गवाही के लिए परमेश्वर का थैंक्स करें, उस जीवित परमेश्वर के नाम को महिमा दे सब जन। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। हालेलुया, तारीफ करें जोर से, जोर से, ऊंची आवाज में बोलो हालेलुया, थैंक यू हालेलुया। आपने देखा अभी कैसे प्रार्थना पहाड़ से जब प्रार्थनाएं हो रही थी तो लोग चंगे हो रहे थे, लोगों को प्रभु का आत्मा छू रहा था, लोग डिलीवर्ड हो रहे थे। अगर आज भी आप पहली बार इस प्रार्थना पहाड़ के साथ जुड़े हुए हैं, आज पहली बार आज आपने प्रार्थना रिसीव की है, तो अगर आप प्रभु की फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं, मसीह फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आप अपने हाथों को उठाओ और आपने हमारे पीछे बोलना है, बोले प्रभु यीशु मसीह, प्रभु यीशु मसीह, मैं पापी हूँ, मैं पापी हूँ, मुझे माफ करें, मुझे माफ करें, क्योंकि मैंने सुना है, मैंने सुना है, कोई जितना भी बड़ा, कोई जितना बड़ा पापी क्यों ना हो, पापी क्यों ना हो, किसी भी पापी को ठुकराते नहीं, आप उस जगह इनकार नहीं करते, आप उसे अपना बेटा, अपना अपनी बेटी, अपनी ग्रहण करते हैं, ग्रहण। बोलो प्रभु यीशु मसीह, प्रभु यीशु, मैं पापी हूँ, मैं पाप, मुझे माफ करें, मुझे माफ, मेरे पापों को, मेरे पापों को अपने लहू से, अपने लहू धोकर, धोकर साफ करें, साफ करें, और मुझे अपना बेटा, अपना बेटा, अपनी बेटी, अपनी बेटी स्वीकार करें, स्वीकार करें। आमेन, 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 आमेन। तारीफ करें जोर से, जोर से, थैंक यू जीसस। हम आपका स्वागत करते हैं मसीह फैमिली में, जो आपने प्रभु को ग्रहण किया है, हम आपका स्वागत करते हैं। जोर से तारीफ कर दो सब जन यीशु मसीह के सामर्थ्य। आपने देखा कि कैसे लोगों का प्रभु का आत्मा छू रहा था, लोग डिलीवर्ड हो रहे थे। ऐसे ही हर मीटिंग जो संडे और थर्सडे मीटिंग होती चर्च में, आपने देखा होगा कि कैसे जब परमेश्वर के दास दुष्ट आत्माओं को डांटते हैं, जब परमेश्वर के दास प्रार्थना करते हैं लोगों के लिए, लोग अपनी व्हीलचेयर से उठते हैं, लोग शिकंजों को छोड़ते हैं, लोग छड़ियों को छोड़ते हैं। तो आप देखोगे कल की मीटिंग का पोस्टर आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा, तो उस पोस्टर को आप देखेंगे। कल जो चर्च में मीटिंग है 18 अप्रैल को, जो कल मीटिंग होगी, उसमें हम सब जन आपको इनवाइट करते हैं मीटिंग में। आप जैसे ही इस मीटिंग में आएंगे तो हमारा विश्वास है परमेश्वर का आत्मा आपको छुएगा और आप बड़ी गवाहियों के साथ वापस जाएंगे यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम। आप याद रखें, परमेश्वर के दास आपको हमेशा कहते हैं कि आपको जीवी चर्च का हिस्सा बनना बहुत जरूरी है। जीवी चर्च वो चर्च सिर्फ जहाँ पे वचन सुनाया ना जाता हो, जो बातें बाइबल में लिखी हुई हैं सिर्फ वहाँ बताई ना जाती हो, वहाँ परमेश्वर के काम भी होते हो, वहाँ लंगड़े चलते भी हों, वहाँ अंधे देखते भी हों, जहाँ पे रियली परमेश्वर के काम होते हो, यहाँ पे वर्ड ऑफ गॉड रियल डीपली वर्ड ऑफ दिया जाता हो। ऐसे प्रभु के दास आपको बताते हैं कि आप भी जीवी चर्च का हिस्सा बने। अगर आपके आसपास कोई जीवी चर्च नहीं है तो आपकी स्क्रीन के ऊपर हमारे एड्रेस आ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं जलंधर में हमारी चर्च स्थित है, विलिंस खामरा नियर टीवी टावर, नकोदर रोड के ऊपर जो हमारी मेन चर्च है उसका एड्रेस आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है। ऐसे पंजाब में अलग अलग जिलों में हमारी बहुत सी ब्रांचेस है, उसके एड्रेस आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं।
आप देख सकते हैं लुधियाना में, गुरदासपुर में, पटियाला में, बटाला में, अमृतसर में बहुत सी हमारी ब्रांचेज है जो इस पंजाब में हैं। उनके एड्रेस आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लें। जैसे संडे और थर्सडे मेन हेड चर्च में मीटिंग होती है, वैसे इन ब्रांचेज में भी मीटिंग होती है। इसी तरह से बहुत से जो हमारे ब्रांचेज है वो इंडिया में है, जो पंजाब के बाहर हैं, उनके एड्रेस आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं। आप इन एड्रेसेस का स्क्रीनशॉट लेते जाएं। आप जानते हैं कि गोवा में, दिल्ली में, ऑलमोस्ट सारी पंजाब की स्टेट में हमारी ब्रांचेज हैं, तो आप इनके स्क्रीनशॉट ले लें। फुल एड्रेस, फुल डिटेल आपकी स्क्रीन के ऊपर दी गई है। आप इन ब्रांचेज का जाके हिस्सा बन सकते हैं और परमेश्वर की सामर्थ को इन ब्रांचेज में जाके आप महसूस करते हैं यीशु मसीह के नाम में। और हमारी जो इंडिया से बाहर बहुत सी फॉरन में ब्रांचेज है, आप जानते हैं कि फॉरन के लोग जो हमेशा संडे और थर्सडे जो हर महीने इस पंजाब में नहीं आ सकते, जलंधर में नहीं आ सकते, तो परमेश्वर के दास ने फॉरन में बहुत सी ब्रांचेज ओपन की हुई हैं। जो फॉरेन के लोग हैं वो इन ब्रांचेज का जाके हिस्सा बन सकते हैं। उनका फुल टाइमिंग, फुल डिटेल, फुल एड्रेस आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया गया है। तो आप याद रखें, जो मसा जो परमेश्वर के दास के ऊपर है, जो मसा परमेश्वर ने अपने दास को दिया, वो सेम मसा इन ब्रांचेज में भी काम करता है। अगर आप अपनी हीलिंग को लेना चाहते हैं, अगर कोई बीमार है, कोई दुष्टात्मा के नीचे है, तो आप इन्हें ब्रांचेज में लेके आए। आप जानते हैं कि सैकड़ों गवाहियां, हजारों गवाहियां जो लोग हमें ब्रांचेज से भेजते हैं हर संडे थर्सडे, जो सैकड़ों गवाहियां लोग ब्रांचेज से भेजते हैं कि मैं आज मैं ब्रांच में गई थी, आज मैं ब्रांच में गया था, तो प्रभु की आत्मा ने मुझे छुआ, प्रभु की आत्मा ने मुझे चंगा किया। तो आप देख सकते हैं ब्रांचेस के एड्रेस कंटिन्यूस आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं। इनका स्क्रीनशॉट ले लें। आपके जिले में, आपकी स्टेट में, आपकी कंट्री में कोई भी आपके पास ब्रांच पड़ती है, अगर ब्रांच आपके पास से 500 किलोमीटर दूर भी है, तब भी आप ब्रांच का हिस्सा बने, क्योंकि प्रभु का आत्मा, जो प्रभु की सामर्थ्य है, वो आप जानते हैं कि प्रभु की सामर्थ्य को मायने नहीं करता कि आप कितनी दूर बैठे हो। आप किसी भी ब्रांच में बैठे हुए हैं तो परमेश्वर का आत्मा आपको छुएगा और ब्लेस करेगा यीशु मसीह के सामर्थ्य और जीवित नाम में। आमीन। तारीफ कर से, जोर से, जोर से और ऊंची आवाज में बोलो, थैंक यू जीसस। आप जानते हैं कि परमेश्वर के दास ने बोला, जो परमेश्वर के दास ने संडे आपको इंस्ट्रक्शन दी कि आपने 25 फास्टिंग करने, 25 फास्टिंग करने, परमेश्वर के दास और दासी को आपने प्रार्थनाओं में रखना है, अंकुर नरूला मिनिस्ट्रीज को आपने प्रार्थनाओं में रखना है, क्योंकि आप जानते कि परमेश्वर के दास हमेशा आपके लिए प्रार्थनाओं में रहते हैं। संडे और थर्सडे मीटिंग में आपको डीप वचन देते हैं, डीप आपको रेवलेशंस देते हैं, आपके लिए प्रार्थनाएं होती हैं, लोग छुड़ाए जाते हैं, लोग बचाए जाते हैं। इसी तरह से परमेश्वर के दास ने आपको बताया कि आपने 25 फास्टिंग रखने हैं और साथ में आपने अंकुर नरूला मिनिस्ट्री को, परमेश्वर के दास दासी को आपने प्रेयर्स में रखना, अपनी पर्सनल प्रेयर्स में भी आपने उन्हें रखना है। हमारा विश्वास है जैसे आप इन चीजों को करना शुरू करेंगे तो परमेश्वर का आत्मा आपको छुएगा और आप सेम वापस नहीं रहेंगे, यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। आमीन। आप जानते हैं कि रोज रात को 8 से 9 प्रार्थनाएं होती हैं और उनका पोस्टर आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा। जिस किसी को आप बचना देखना चाहते हैं, आप जानते हैं कि मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, फ्राइडे और सैटरडे, हफ्ते में 5 दिन जो प्रार्थना पहाड़ से प्रार्थनाएं होती हैं। आप जिस किसी, जो लोग आपके घर के पास रहते हैं, अगर वो किसी बीमारी के नीचे, अगर वो श्रापों के नीचे, अगर जादू टोने के नीचे, अगर दुष्टात्मा के नीचे, अगर वो बचे हुए नहीं है, तो आपने जस्ट उनको इस लिंक सेंड करना है, इस प्रेयर माउंटेन का लिंक उन्हें बस सेंड करना है। वो तो हमारा विश्वास है जैसे वो लोग इन प्रार्थनाओं को देखेंगे, जैसे वो लोग इन प्रार्थनाओं को करेंगे, तो परमेश्वर का आत्मा उन्हें भी छुएगा। अगर वो बचाए जाएंगे तो परमेश्वर उसका प्रतिफल आपको देगा और आप सेम वापस आएंगे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। कल हम लाइव आपको मीटिंग में मिलेंगे, तो कल आपने 6 बजे करेक्ट टाइम के ऊपर आपने चर्च में पहुंचना है। आप जानते हैं 6 बजे कल मीटिंग शुरू हो जाएगी और 10 बजे तक मीटिंग चलेगी, तो आप परमेश्वर की सामर्थ को कल चर्च में आकर रिसीव कर सकते हैं। हम कल आपको परमेश्वर की, आज हम परमेश्वर की प्रेजेंस में आपको छोड़ते हैं। गॉड ब्लेस यू सबको, जय मसीह की। तो अब समय है अपने बीज, अपनी ऑफरिंग को बोने का। तो अपनी ऑफरिंग, अपने टाइथ, अपने सीड को निकालने परमेश्वर के कामों के लिए, और आज अपनी बेस्ट ऑफरिंग को अपने परमेश्वर के कामों के लिए बोना है। और आप माइटी बैन पार्टनरशिप को लेने के लिए जो नीचे 4 नंबर दिए गए, इनके ऊपर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आप टीवी मिनिस्ट्री, इवेंजलिज्म पार्टनरशिप यानी सुसमाचार के कामों में भी अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को डाल सकते हैं। अपने सीड को जरूर बोएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक परमेश्वर के वचन को, सुसमाचार को पहुंचाया जाए। तो आज आपने बेस्ट ऑफरिंग को बोना है परमेश्वर के कामों के लिए, और इन तीनों पार्टनरशिप को आपने जरूर लेना है ताकि जो काम परमेश्वर ने शुरू किया है आप उसमें अपने हिस्से को, अपने योगदान को डाल सकें। और आप पूरे भारत से, पूरे इंडिया से बैंक अकाउंट्स के जरिए अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को चर्च के अकाउंट में भेज सकते हैं, जैसे कि ICICI बैंक और HDFC बैंक। इन दोनों बैंक अकाउंट्स की डिटेल को आप नोट कर लें। आप RTGS करके, नेफ्ट करके, IMPS के जरिए अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को आप पूरे भारत से, पूरे इंडिया से आप चर्च के अकाउंट्स में अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को, अपने टाइथ को सेंड करते जाएं। और भी बहुत सारे माध्यम
मैं जैसे कि ऑनलाइन मीडियम लोग इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मोबाइल एप्लीकेशंस हैं, आप गूगल पे जी पे के जरिए अपनी ऑफरिंग को भेज सकते हैं। ICICI बैंक, उसका QR कोड आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे। इस QR कोड को आप अपने मोबाइल फ़ोन से स्कैन करें। यदि आप किसी भी तरह का मोबाइल एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं, वो चाहे गूगल पे है, चाहे फ़ोन पे है, चाहे भारत पे है, चाहे पेटीएम है, चाहे इसके अलावा भी कोई अदर एप्लीकेशन है, तो आप ICICI बैंक और HDFC बैंक के QR कोड को अपने मोबाइल फोन के जरिए स्कैन करके ऑनलाइन तरीके से इजीली अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को आप चर्च के अकाउंट में भेज सकते हैं। और आप इसे जो लोग फॉरेन से, विदेश से, आपने ऑनलाइन इस मीटिंग को अटेंड किया है, आपने परमेश्वर के दास के द्वारा परमेश्वर के वचन को सुना है, तो आप भी अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को भेजने के लिए जो आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर 3 कॉन्टेक्ट नंबर दिखाए जा रहे हैं, इन तीनों में से किसी भी नंबर के ऊपर किसी भी समय आप कॉल कर सकते हैं अपनी ऑफरिंग, अपने सीड, अपने टाइथ को भेजने के प्रति। यदि कोई भी आप इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप एनी टाइम एनी डे आप इन नंबर्स के ऊपर कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप इन्फॉर्मेशन को, जानकारी को ले सकते हैं, और टीम आपको गाइड करेगी कि आपने कैसे अपनी ऑफरिंग को, अपने सीड को भेजना है। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब प्रेयर माउंटेन से हो रही हर रोज की प्रार्थनाओं को जब वो शुरू हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और भी बहुत सी लाइव टीचिंग्स होती हैं जो परमेश्वर के दास प्रेरित अंकुर यूसुफ नुरुल्ला जी देते हैं। उन सभी टीचिंग्स को समय पर और सबसे पहले सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें।
दुआ